असलाकुम प्यारे विवर क्या हाल चाल है जी मॉर्निंग टाइम और कल भी काफ़ी ज़्यादा सुबह के टाइम बारिश हो रही थी यहाँ पर और आज भी आपने वेदर देखा काफ़ी ज़्यादा बारिश हो रही है और फिर भी बच्चों ने जाना मेरा बेटा इस्कूल इस चला गया है और जो मेरी बेटी है वो रेडी हो रही है स्कूल जाने के लिए और आज मैंने उनके लिए ओट्स बनाए हैं सुबह नाश्ते में तो पराठा से इतना खा के नहीं जाते तो ओट्स में बादाम और मेवे डाल के वो बच्चों के लिए रेडी करके मैं आ गई हूँ बाहर तो देख सकते हैं काफ़ी प्यारा सा मौसम है सुबह सुबह इतनी अच्छी हवा चल रही है कि समझ जी रिवर्स मैं छोड़ने जा रही हूँ अनाया को स्कूल बारिश अभी तक हो रही है हल्की हल्की ना तो किन मिन है तकरीबन ख़त्म ही हो गई लेकिन थोड़ी थोड़ी अभी भी जो है हो रही है और वही जैसे मैंने आपको कहा था कि छोड़ने तो जाना ही पड़ेगा अच्छा यहाँ पे फ़ौरन बारिश के बाद क्लियर हो जाता है पाकिस्तान वाला हाल नहीं है कि भरी रहे हैं सड़कें ये देखें बिल्कुल क्लीन है सड़क थोड़ा बहुत इस टाइप का वो भी ये है कि आधे घंटे घंटे में ये भी हो जाएगा बेहाल ठीक है अच्छा इधर चीनीों ने तो काफ़ी बड़े बड़े टेरेस होम लिए हुए ज़्यादातर चीनीों के इधर मकान अच्छे हैं ये सामने वाला जो नज़र आ रहा है जब वो आदमी जा रहा है वो भी चीनियों का मकान है इन्होंने अच्छे मकान बनाए हुए बाकी लोगों की नस्बत ठीक है बाक़ियों के नहीं है इतने अच्छे मकान मगर चीनियों के बहुत अच्छे मकान हैं इधर अच्छे तरीके से वो यहाँ पे लाइफ स्टाइल फॉलो कर रहे हैं पानी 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 तो स्कूल ज़्यादा दूर नहीं है करीबी है जी स्कूल अनाया का ज़्यादा दूर नहीं है तो मैंने सोचा कि चलें मॉर्निंग वॉक भी हो जाएगी और अनाया भी स्कूल चली जाएगी इसमें जो तो कुछ एक ये है हमारे सामने और ये घर के पास एक बहुत खूबसूरत सा पार्क है ठीक है खूबसूरत सा मतलब ठीक है ख़ूबसूरत तो नहीं कह सकते लेकिन यहाँ पे ग्रीनरी काफ़ी है आपको शो हो रहा होगा इधर जाते हैं जी थोड़ी सी वॉक के लिए वैसे आज वैसे इधर काफ़ी ज़्यादा लोग होते हैं इस टाइम भी लेकिन आज चूँकि बारिश अभी हुई है तो नहीं लोग आए अच्छा ये जो छोटा सा ना मैं आपको फ्रंट से दिखाती हूँ गीला है सारा तो मुश्किल है लोग नहीं आएंगे मैं भी जा रही हूँ घर ये एक इन्होंने बनाया हुआ है चीनियों ने थोड़ा सा इधर बैठ के लोग सुबह आते हैं थोड़ा बहुत अपनी इबादत करते हैं ठीक है चीनियों ने ये दरख्त शक्त लगाए हुए इधर एक ये भी इन्होंने बनाया हुआ खूबसूरत सा छोटा सा अपने पार्क के अंदर भी ये लोग ऐसे जो है ना बनाते हैं अच्छा सामने से मैं अपना आपको यूं दिखा देती हूँ पार्क ठीक है ये हमारा पार्क है तो इधर हम लोग वॉकशॉक कर लेते हैं मैं भी चार पांच चक्कर लगाऊंगी और चली जाऊंगी ठीक है तो ये मैं आपको सब पार्क अपना जो है ना थोड़ा दिखा देती हूँ अभी चूँकि मैंने ब्लॉगिंग जो है आ, कर रही हूँ शुरू तो इतना नहीं पता लेकिन आप लोग अगर लाइक एंड फॉलो करेंगे तो इन पता भी चलेगा कि क्या किस तरह करना है ठीक है बच्चे डेली आते हैं शाम को पाँच छः बजे तो मैं तो कम ही आती हूँ शाम को मैं आ जाती हूँ वॉक करने सुबह मैं कम आती हूँ ठीक है सुबह मेरे बच्चे अपने कज़न के साथ वैसे स्कूल जाते हैं आज थोड़ा सा आपको पता है बच्चों में कभी हो जाता है तो इस वजह से बच्चे आपस में कहते हैं हमने नहीं जाना तो मामा आप छोड़ें ये तो आपको पता है नेचुरल है बच्चों में चलता रहता है तो यही कुछ हुआ हमारे बच्चों के दरमियान भी तो ठीक है उसकी मामा भी आई थिंक उसको छोड़ा ही होंगी मैंने सोचा कि मैं छोड़ आती हूँ इसी बहाने बात भी हो जाएगी तो दो चार चक्कर लगाऊंगी ज़्यादा नहीं और उसके बाद चले जाऊँगी ओके जी ठीक है अभी हमारे इधर जो है शॉप्स तकरीबन नौ बजे तक ऑफ है अब आहिस्ता आहिस्ता खुल रही हैं मुझे लगता है वो आपको नज़र आ रही है खुली हुई है तो बाकी काफ़ी खुल भी गई होंगी इधर तकरीबन जो निज़ाम है ना वो सुबह नौ से आप कह सकते हैं कि दस बजे से पहले पहले ना इधर शॉप्स भी बंद हो जाती हैं राजा जी जिनको क्रेज़ होता है एक्सरसाइज का वो तो आते हैं अब ये एक अभी आया जी वो आके एक्सरसाइज अपनी प्रॉपर कर रहा है यहाँ पे ये ग्राउंड भरा होता है लोग लेडीज भी इधर काफ़ी होती हैं और जेंट्स भी काफ़ी होते हैं जो कि एक्सरसाइज कर रहे होते हैं चूँकि आज बारिश हुई है तो इसी आज आपको ख़ाली नज़र आए लेकिन अभी जो ये जो है ट्रैक सा बना हुआ इस पर करने के लिए जो लोग इस पर करते हैं वो तो आ जाएंगे ये कुछ लोग वैसे ही इधर करते हैं ना तो वो तो फिर आपको पता नहीं कर सकते लेकिन ये दो आगे हैं जी दो आगे हैं जिन्होंने अपनी एक्सरसाइज शुरू कर दी है और इनका एक्सरसाइज हमारी तरह नहीं बस चल दिया ये काफ़ी ज़्यादा वो देखिए वो अपने हाथों को और टांगों को स्ट्रेच कर रहा है अपना इनका एक तरीका है ये भी एक वीडियो पूरी बनाएंगे इस तरीके पे भी देखो वीवर्स ये है जी हम अपना ब्रिंग हम लोग रहते हैं और ये यहाँ से हम जाए ठीक है तो ये सत्रह फ्लोर है नीचे इधर बंगलों की दुकानें हैं नीचे हिस्से में गाड़ियाँ खड़ी की जाती हैं और कुछ दुकानें हैं और ऊपर जो है ना सेवनटीन फ्लोर तक है ये ठीक है सत्रह फ्लोर ये मंजिल है और हम लोग रहते हैं इधर देख लें तो शो हो रही होगी तो ये टेरेस होम तीन तीन